हे फ्रेंड्स वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग। आज ब्लॉग आप स्वागत। आज मुझे मो गाड़ी ओलार किटा माइनर इश्यू अच्छी जमीक डिस्प्लेड एवं प्राय ओलार डिस्प्लेड साउंड आड़ी थोड़े कौटी स्क्राच होता दु तीन प्रॉब्लम अच्छी एमती माइनर प्रॉब्लम से देखा तो भाई मैंने प्रथम आम जा ओला सर्विस सेंटर तो आउ जमा भी डेरी न करी ब्लॉग टी आरंभ करवा। ब्लॉग टी एंड पर्यटन देखते आउ एंजॉय करूँ। सारे गला भोक लगे मु भाविली आग खाईदे बिरीयी तापर जा गाड़ी सर्विस कर भोक सही है सका भी घर ठीक से खाई नी ना से भोक है चलो मुझे खाई आमर ओला सर्विस सेंटर। सो गाइस फाइनली वी हैव रीच्ड इन ओला सर्विस सेंटर टांकोपाणी रोड। तो बर्तमान मुझे पहुँची जाइए देखिए गाड़ी जो माइनर दी चार प्रॉब्लम अच्छी देखा सल्व करिया तापर घर जा। देखो केते सारा गाड़ी शाड़ी थुआई एपटे भी थुआई आहरी देखी पारे गाड़ी इतने आहरी प्रबल गाड़ी सब अच्छे। तो आमर से बसिकी आमर जो से बस भाई जड़े से बसिक टोटाल डॉक्यूमेंटेशन होगला। तो एबे मते कहले एबे कहला कि पासवर्ड रिसेट करिकी 000 पासवर्ड लगे भितर को नहीं जावा कि कारण पासवर्ड रिसेट करके मो भितर को नहीं जाऊँ। देखी पारे ओला खोली गला भीतर स्ट्रक्चर ये जो गोटे बॉक्स टाइप अच्छी जो ओला लिखाई से रहे गाड़ी रैम से गाड़ी रैम अच्छी 3GB रैम और यहाँ तो आमर सिंगल सस्पेंशन और फ्रंट फॉग खोल देखी पारे गाड़ी सब थुआई सेपटे आम गाड़ी भी थुआई मुझे वेटिंग रे बस आम नंबर आसले जा एमती किसी देखा जाए ओलार बॉडी आउटर पैनल खोलला ये गाड़ीटार फ्रंट फॉग चेंज होचे पुराना वर्जन फ्रंट फॉग और यहाँ नुआर डिफरेंट देखो यहाँ पूरा प्लेन रोचे और नुआ वर्जन गोटे डिफरेंट यहाँ रोचे जो उठिकी यही पोजिशनटा आ पुराना वर्जन रे एमती नॉर्मल ये डिफरेंस रोचे फ्रंट फ्रॉग पुराना फ्रंट फ्रॉग और नुआ फ्रंट फ्रॉग भितर मो नाम गाड़ी आरंभ होगला। इंडिपेंडेंस डे दिन कौन फ्री सर्विस गोटे ये कैंपेन बाहर थिला इंडिपेंडेंस डे दिन फ्री सर्विस थिला गाड़ी आस प्रबल गाड़ी से दिन ये डिस्प्ले पूरा पूरा सरी जाइए गाड़ी जहाँपाई गाड़ी चलला समय साउंड होता खस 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 साउंड होता एवं बर्तमान डिस्प्ले चेंज हम आ पछरटा भी टिके देखा चक्का हलुची पछर टायर हलुची चलला बेले आ हैंडलटा भी टिके लूज रोचे हैंडल बार से देखा आउ जहाँ छोट मोट इश्यू अच्छे माइनर इश्यू ताकू देखा आउ नहीं जीवा काली गाड़ी जो पड़ी स्क्राच हो जाए जगह ताकू काली नहीं जीवा तार वारंटी रे पैनल चेंज कर वारंटी क्लेम करवा काली आसी नुआ डिस्प्ले गोटे इंस्टॉलेशन चलছে गोटे लगिगलानी आ गोटे मो हाथ में अच्छे लगे डिस्प्ले लगा सरीगला चक्का लगा टायर फिटिंग तापर जा घर को आराम से। फाइनली आम गाड़ी काम सरला टोटाल एबे आमे बाहरी बाइटू घर को जा। तो गाइस फाइनली आसिकी मु तो घरे पहुँची जाइए
पहुँचिकी सेदिन लास्ट क्लिपटा मो घरे टे काम था तो लास्ट क्लिप मु नहीं पार्ली ता पर दिन नेक्स्ट डे दिन मु लास्ट क्लिप नौ आशा करुँच आज भिडियोटा आपको भल लगी जदि आज भिडियोटा आपको भल लगी ब्लॉग टी लाइक कमेंट शेयर करदे देखा नेक्स्ट ब्लॉग टिल देन टेक केयर टाटा बाय बाय।